तो दोस्तों देखो, यहाँ पर दादी माँ के पास अच्छा सा पानी पीने के लिए कटोरा नहीं था, तो ये हथौड़े की मदद से उसको सीधा करने लगती है। तभी लड़कल कटोरा ले लेता है और सबसे पहले एक नारियल को लेकर आता है और उसको काट देता है और उसके अंदर के कोपरे को खा जाता है और नारियल को ब्रश की मदद से साफ करने लगता है। ये एकदम अच्छे से नारियल को साफ कर देता है और मार्कर से एक लाइन को ड्रा करता है और कट्टर से काट देता है। अब आगे देखने से पहले आपको अपने फ्लैग से दिल से प्यार है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, वरना मैं समझूंगा आप प्यार नहीं करते। तो दोस्तों देखो, लड़का कितना अच्छा नारियल के कटोरे को तैयार करता है और दादी माँ को खुश कर देता है।